ये देखो बच्चों, मिलीपीड। मिलीपीड को हिंदी में 1000 पाँव कहते हैं। इसके बहुत सारे पैर होते हैं और ये धीरे धीरे रेंगता है। ये मिट्टी में रहना पसंद करता है। बच्चों, ये मिलीपीड है। ये देखो बच्चों, सेंटीपीड। सेंटीपीड को हिंदी में कनखजूरा कहते हैं। इसके कई पैर होते हैं और ये तेजी से रेंगता है। ये रात में बाहर आता है। बच्चों, ये सेंटीपीड है। ये देखो बच्चों, अर्थवर्म। अर्थवर्म को हिंदी में केचुआ कहते हैं। इसका शरीर नरम होता है और ये मिट्टी में रेंगता है। ये जमीन के अंदर रहता है। बच्चों, ये केचुआ है। ये मिट्टी में रहने वाला जीव है। ये देखो बच्चों, स्नेल। स्नेल को हिंदी में घोंगा कहते हैं। इसकी पीठ पर खोल होता है और ये धीरे धीरे रेंगता है। ये गीली जगह पसंद करता है। बच्चों, ये घोंघा है। ये बहुत धीरे धीरे चलता है। ये देखो बच्चों, स्लग। स्लग को हिंदी में बिना खोल का घोंगा कहते हैं। ये नरम होता है और धीरे धीरे रेंगता है। ये गीली जगह पसंद करता है। ये देखो बच्चों, ये स्लग है। इसके शरीर पर कोई खोल नहीं होता। बच्चों, स्पाइडर। स्पाइडर को हिंदी में मकड़ी कहते हैं। इसके 8 पैर होते हैं और ये जाला बनाती है। ये कोनों में रहती है। ये बच्चों, ये मकड़ी है। मकड़ी के 8 पैर होते हैं। देखो बच्चों, कैटरपिलर। कैटरपिलर को हिंदी में इल्ला कहते हैं। ये पत्ते खाता है और धीरे धीरे रेंगता है। बाद में तितली बन जाता है। बच्चों, ये कैटरपिलर है। ये पत्तियों पर धीरे धीरे चलता है। ये देखो बच्चों, एंट। एंट को हिंदी में चींटी कहते हैं। इसके छोटे पैर होते हैं और ये लाइन बनाकर चलती है। ये मिलकर काम करती है। ये बच्चों, ये चींटी है। ठीक है, चींटी के 6 पैर होते हैं। देखो बच्चों, लिजर्ड। लिजर्ड को हिंदी में छिपकली कहते हैं। इसके 4 पैर होते हैं और ये दीवार पर दौड़ती है। ये छोटे कीड़े खाती है। बच्चों, ये छिपकली है। ये दीवारों और पेड़ों पर आसानी से चल सकती है। ये देखो बच्चों, टर्माइट। टर्माइट को हिंदी में दीमक कहते हैं। ये लकड़ी खाती है और मिट्टी के घर बनाती है। ये झुंड में रहती है। ये बच्चों, ये दीमक है। दीमक लकड़ी के पास और मिट्टी में रहती है। ये देखो बच्चों, स्कॉर्पियन। स्कॉर्पियन को हिंदी में बिच्छू कहते हैं। इसकी पूंछ में डंक होता है और ये धीरे धीरे चलता है। ये पत्थरों के नीचे रहती है। ये देखो बच्चों, लीच। लीच को हिंदी में जोंक कहते हैं। इसका शरीर नरम होता है और ये रेंगती है। ये पानी में रहती है। ये देखो, It crawls on a leaf. देखो बच्चों, कॉकरोच। कॉकरोच को हिंदी में तिलचट्टा कहते हैं। इसके पंख होते हैं और ये तेज दौड़ता है। ये अंधेरी जगह में छिपता है। ये देखो बच्चों, बीटल। बीटल को हिंदी में भृंग कहते हैं। इसका शरीर सख्त होता है और ये रेंगता है। ये पत्तों पर रहता है। ये बीटल। ये देखो बच्चों, वुडलाउस। वुडलाउस को हिंदी में मिट्टी का कीड़ा कहते हैं। इसके छोटे पैर होते हैं और ये गीली मिट्टी में रहती है। ये देखो बच्चों, क्रिकेट। क्रिकेट को हिंदी में झींगुर कहते हैं। ये कूदता और रेंगता है। ये रात में आवाज करता है। ये देखो बच्चों, बच्चों, ये झींगुर है। ये अपने पंखों से आवाज करता है। क्रैब स्पाइडर। क्रैब स्पाइडर को हिंदी में केकड़ा मकड़ी कहते हैं। ये धीरे धीरे चलता है। ये फूलों में छुपकर अपने शिकार को पकड़ती है। बच्चों, ये केकड़ा मकड़ी है। इसके 8 पैर होते हैं। ये देखो बच्चों, स्टिक इंसेक्ट। स्टिक इंसेक्ट को हिंदी में छड़ी कीड़े कहते हैं। ये लंबा और पतला होता है और धीरे धीरे चलता है। बच्चों, ये स्टिक इंसेक्ट है। ये छड़ी जैसा दिखाई देता है। लार्वा। लार्वा को हिंदी में कीड़े का बच्चा कहते हैं। ये छोटा होता है और रेंगता है। बाद में बड़ा बनता है। ये देखो बच्चों, सिल्वरफिश।
सिल्वरफिश को हिंदी में चमकीला कीड़ा कहते हैं। ये छोटा और तेज होता है। ये अंधेरी जगह में रहती है। ये देखो